let's go. Hey, come. Hey, जल्दी करो. Yes, go. Okay. Hey, come, pass. ओह नो, चोर ने घर की हालत खराब कर दिया। Oh my God! Oh no! Help me! चलो किधर से बारिश हो गया। बाबूजी, नया घर का कंस्ट्रक्शन करो ना। हाँ हमारा बेटा का ठीक बात है। हाँ ठीक है हम कल करूँगा। Hello! Abu berapa? Okay. अरे ट्रैक्टर को लोडिंग कर रही। ओके। Okay. बाय।
बाबूजी नया घर में चलो ना। Okay, okay. Wow. Bye. Okay. मेरे नाम का बस यही मिट्टी का घर था, वो भी हवा ने टुटा दिया। मैं कहाँ रहूँगा, मेरा घर।
Hey!